Hello everyone, welcome back to my channel. So these are your shout outs name. तो जो भी चैनल पर यहाँ पर फर्स्ट टाइम आए होंगे वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा जिससे आपको मेरे आने वाले सभी नोटिफिकेशंस वीडियोस के मिलते रहेंगे. So today we are making the comfort slime and it is very easy to make and must watch whole video and please like the video. So let's get started. So first of all take a bowl and take this comfort. तो हमने यहाँ पर ये थोड़ी क्वांटिटी में कंफर्ट ले लिया है. तो लुक एट दिस, इसका जो कलर है वो कितना प्यारा है इस कंफर्ट का और इसकी जो खुशबू है ना वो तो क्या ही कहें, बहुत ही प्यारी है. तो चलिए अब नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है हमारा वो है सॉल्ट. तो ये है सॉल्ट. तो अब हम यहाँ पर सॉल्ट मिक्स करेंगे. तो मैं यहाँ पर 1/3 ऑफ स्पून सॉल्ट मिक्स कर रही हूँ. तो हम इसे अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे दोनों चीज़ों को अच्छे से. So now our next ingredient is this glue. तो हम यहाँ पर कोई भी ग्लू ले सकते हैं. मैंने यहाँ पर ये 5 रुपीज़ वाला फेवी गम लिया है या फिर फेवी ग्लू बोल सकते हैं हम इसे, और ये केवल 5 रुपीज़ में मिल जाता है हमें. तो दोनों ही सेम कलर के थे तो मैंने इसीलिए यहाँ पर ये ब्लू कलर का मिक्स किया है. आप यहाँ पर कोई भी ट्रांसपेरेंट ग्लू या फिर PVA ग्लू कोई भी कलर का ऐड कर सकते हैं. नो नीड टू वरी अबाउट इट. तो आप यहाँ पर कोई और कलर भी यूज़ कर सकते हैं कलर मिक्स करने के लिए. मैं स्लाइम में इस बार कोई भी कलर यूज़ नहीं कर रही हूँ बिकॉज़ यहाँ पर ये वाला जो कलर है ना कंफर्ट का, जो ये लाइट ब्लू कलर है वो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, स्काई ब्लू कलर. इसलिए तो हम थोड़ा सा सॉल्ट और ऐड कर रहे हैं इसमें. तो चलिए ऐसे अच्छी तरीके से मिक्स करती जाइए जब तक हमारा जो स्लाइम है वो थोड़ा थिक नहीं हो जाता है. तो आई थिंक यहाँ पर हमें थोड़ा सा और नीड है कंफर्ट की भी. तो थोड़ा सा हम यहाँ पर कंफर्ट भी ऐड करेंगे. तो पहले हम इस सॉल्ट को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं. थोड़ा सा हम कंफर्ट ऐड कर ही लेते हैं. तो हल्का सा एकदम देखिए मैं यहाँ पर लगभग हाफ स्पून ऑफ कंफर्ट मैंने ऐड किया है यहाँ पर. तो चलिए अब हम मिक्स करते हैं. मे बी हमारा स्लाइम जो है वो अच्छे से थिक हो जाएगा अब. तो ये काफ़ी थिक हो चुका है. सो नाउ इट्स टाइम टू स्ट्रेच विथ आवर हैंड्स. तो चलिए अब हमें हाथों से इसे अच्छे से स्ट्रेच अप कर लेना है स्लाइम को, जिससे इसके जो लम्ब्स हैं वो सारे क्लियर हो जाएंगे. सो लेट्स स्ट्रेच दिस स्लाइम. So now this slime is ready to play. तो मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा.